आज हमने बिल्ड किया ये i7 14 जनरेशन वाला पीसी बिल्ड, जिसके अंदर कस्टमर को करना था वीडियो एडिटिंग ट्रेडिंग का पूरा काम, और इस सिस्टम में होने वाला बहुत आसान तरीके से। और इस सिस्टम की जो कॉस्ट करने वाली है वो आप मेरे को लास्ट में बताने वाला हूँ। और वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट से किसी देरी के। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके अंदर प्रोसेसर हमने यूज़ किया i7 14700K वाला प्रोसेसर, देख सकते हो। और हमने इसमें SSD यूज़ किया सैमसंग की 1TB 990 प्रो, देख सकते हो भाई। और अपनी रैम है ये 32 GB की डबल स्टिक कोरसैर की 8 GB DDR5 वाली रैम। और इसमें अपनी मेन चीज़ मदरबोर्ड जो अपना यूज़ किया है MSI का प्रो 700Z790 MX वाईफाई मदरबोर्ड, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा अपन को सॉकेट मिल जाते हैं और बहुत ही खतरनाक मदरबोर्ड है भाई साहब। वाइट कलर के अंदर मिल जाता है पूरा मदरबोर्ड, देख सकते हो। और इसके अंदर अपने GPU मतलब ग्राफिक कार्ड हमने यूज़ किया है MSI का 4060 8 GB DDR6 वाला ये ग्राफिक कार्ड। और अपने पूरे सिस्टम को पावर सप्लाई देने के लिए ये MSI की मग है 750 GC-PC 5 SMP जो पूरी गोल्ड है। और भाई साहब बहुत पावरफुल पावर सप्लाई है ये। और अपने पूरे सिस्टम को ठंडा कूल करने के लिए ये लिक्विड कूलर मास्टर का लिक्विड कूलर हमने यूज़ किया 360L कोर वाइट वाला, जिसमें बहुत खतरनाक अपना जो सिस्टम है ठंडा कूल होने वाला है। पूरे सिस्टम की बॉडी जो है ये एंटेक की C5 कैबिनेट, जिसके तरफ आपको 7 फैन ARGB फैन मिल जाते हैं। और ये जो कैबिनेट है खुद कस्टमर लेकर आए थे। तो चलो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं किसी देरी के।
और फाइनली दोस्तों बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद अपना पीसी बिल्ड हो चुका है और देख सकते हो क्या लुकिंग आ रही है पीसी की, बिल्कुल आरजीबी कर दिया चारों तरफ से। और इसका जो मॉनिटर है वो भी MSI का वाइट कलर का, बहुत ही खतरनाक वाइट थीम पीसी बिल्ड होने वाला है पूरा का पूरा। और दोस्तों इस पीसी की जो पूरी कॉस्ट है ये है 1,45,000 रुपये का पूरा पीसी बिल्ड, जिसके अंदर मॉनिटर और CPU सब कुछ अपना है। वीडियो पूरा देखना। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक एंड सब्सक्राइब, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।